तो सिरमौर तो अभी लैंड स्लाइड दस्वीर दिखाते हाँ सिरमौर का इलाका है हैवना जिथे भारी लैंड स्लाइड होया पहाड़ों तो पत्थर की एक तरीके बरसात हों नज़र आई और भारी लैंडस्लाइड करके पूरा रस्ता ब्लॉक हो गया रस्ता जाम हो गया जिमें असी पहला जिक्र कर रहे थे हिमाचल जाने का यह तस्वीर ने भारी लैंड स्लाइड दा लाया जा सतरनाक लैंडस्लाइड है पत्थर की बरसात होंगी नजर आई है पहाड़ों के उत्तर और दूर ਗੱਡੀਆਂ ਰੁਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੜਕ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਪਰਲੇ ਪਾਸੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਜਗ੍ਹਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਰੋਕ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਗੱਡੀਆਂ ਐਸੀ ਲੈਂਡਸਲਾਈਡ ਦੀ ਚਪੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਪਰ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਚ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਖਤਰਨਾਕ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪੱਥਰ ਡਿੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਡਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਲਗਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ ਪੱਥਰ ਕਿੱਡਾ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਗੱਡੀ ਤੇ ਵੱਜਦਾ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇहद احتیاط ਵਰਤਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿਮਾਚਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ सतीश शर्मा साढ़े सहयोगी जुड़े ने सिरमौर तो होर जानकारी दे ए, सतीश हम देख पा रहे हैं बहुत खतरनाक तस्वीर है ए, अगर कोई ए, सड़क से गुजर रहा हो तो ए, उसकी मानसिकता हम समझ सकते हैं कि कितना कितना डर होगा और कितनी खतरनाक तस्वीर है तो अभी अभी ताज़ा स्थिति क्या है आ, बिल्कुल आपको मैं बता दूं सिरमौर जिला के शिलाई का ये पूरा मामला है शिलाई हैिलाई पर ये भूस्खलन यह पर हुआ है और तस्वीरों में साफ तौर पर देखा जा सकता है जैसा आपने कहा भयानक तस्वीरें सामने आई है बड़े बड़े पत्थर जो पहाड़ से गिर रहे हैं मौजूदा स्थिति की बात करूं तो ये एन अभी भी पूरी तरह यातायात के लिए बाधित हुआ है पिछले करीब नौ घंटे से ये सड़क मार्ग पूरी तरह बंदे और सैकड़ों की संख्या में छोटे बड़े वाहन यहाँ पर जो वो फंसे हुए हैं सुबह करीब पांच बजे पहला लैंडस्लाइड यहाँ पर हुआ था और अभी कुछ समय बाद ही इसकी तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखा रहे लैंड स्लाइड का दौर जो लगातार जारी और कहीं ना कहीं जैसा भी आपने भी साफ तौर तो पर कहा कि यहाँ से गुजरना खतरे से खाली नहीं है और लगातार हम देखें कि जब से इस सड़क का विस्तारीकरण कार्य शुरू हुआ है लगातार यहाँ पर जो इस तरीके के बोस्कलन हो रहे हैं और इस सड़क पर चलना खतरे से खाली जो वो नहीं है तो फिलहाल ये एनएच जो यातायात के लिए बंद पड़ा हुआ है तो खुलने का कोई कोई टाइम सेट किया हो कि कोई अंदाजा हो कि तब तक हाईवे खुल सकता है देखिए पिछले करीब डेढ़ घंटे से बहाली की कोशिशें लगातार जारी है और पहाड़ का एक बहुत बड़ा हिस्सा यहां पर जो खेवना के समीप जो दरक चुका है तो सड़क बहाली में भी लंबा वक्त और यहां पर जो लग सकता है और बताया जा रहा है कि दोपहर बाद पांच से छह बजे तक ये सड़क बहाल जो हो सकती है ठीक है शुक्रिया सतीश इस पूरी जानकारी दे हिमाचल दस्वीर ने सो ही तस्वीर अंदाजा ला सकदे हो फैसला ले सकदे हो कि हिमाचल है ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਦੇ ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਬਣਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਥਿਤੀ ਸੁਖਾਵੀ ਨਹੀਂ